आज मैं बनाऊंगी एक ऐसी कैंडी जिसको खाने से कैंडी का स्वाद तो आएगा ही, साथ में सर्दी खांसी ज़ुकाम झट से भाग भी जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कांटा वाला चम्मच लिया है, उसमें मैंने अदरक को इस तरीके से भोग के इसे हम लोग आग पर पका लेंगे जब तक कि हमारा अदरक का जो छिलका है वो काला ना हो जाए। अदरक को पकाते ही आपको एक बहुत ही सुंदर सी इसकी खुशबू आएगी अदरक की, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसे हम लोग अच्छी तरीके से इस तरीके से आग पर पकाएंगे जब तक कि हमारा इसका छिलका जो है पूरा ब्राउन ना हो जाए। तो ये देखिए मैंने अदरक को अच्छी तरीके से आग पे सेक लिया है। अब हम लोग एक चाकू की मदद से, चाकू या चम्मच कोई भी चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं, उसकी मदद से हम लोग इस तरीके से इसके छिलके को निकाल लेंगे। तो ये देखिए मैंने अदरक के छिलके को निकाल लिया है। अब हम लोग एक मिक्सी जार लेंगे और अपने अदरक को छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे इस तरीके से। तो ये देखिए मैंने अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया। अब हम लोग इसे पीस लेंगे अच्छी तरीके से। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से पीस लिया है। तो अब हम लोग लेंगे एक कढ़ाई और इसे गर्म होने देंगे। जब आपका कढ़ाई गर्म हो जाए तो अपने अदरक के पेस्ट को इसमें डाल दें। और इसे हम लोग एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम लोग इसमें गुड़ ऐड कर देंगे। जो हमारे अदरक में हल्का सा पानी है उसी की मदद से हमारा गुड़ भी अच्छी तरीके से गल जाएगा, तो हमें एक्स्ट्रा पानी ऐड नहीं करना है। बस जो आपके मिक्सी जार में जो बचे हुए अदरक थे उसमें हल्का सा पानी डाल के हम लोग बाकी अदरक के पेस्ट को भी इसमें डाल देंगे और इसे हम लोग गुड़ को मेल्ट होने देंगे। तो आप ये देख सकते होंगे हमारा जो गुड़ है वो हल्का हल्का मेल्ट हो रहा है, लेकिन फिर भी हमारा जो गुड़ है अभी कुछ बचा हुआ है, तो उसे भी हम लोग मेल्ट कर लेंगे। तो आप ये देख सकते हैं हमारा जो गुड़ है वो मेल्ट हो चुका है। तो अब हम लोग इसमें मसाले ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे लिया हुआ है आधा बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर। अब हम लोग डालेंगे इसमें एक बड़ा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, एक बड़ा चम्मच चाट मसाला या आमचूर पाउडर भी आप यूज़ कर सकते हैं, और हल्का सा हम लोग इसमें डालेंगे काला नमक। अब हम लोग इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। मैंने काला नमक जो है वो छोटे चम्मच से आधा चम्मच लिया हुआ था। अब हम लोग इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। इसको आपको मिक्स करते रहना है, नहीं तो हमारा जो गुड़ है वो कहीं से जल जाएगा और इसमें एक जलने का टेस्ट आ जाएगा। इसीलिए आपको बराबर तरीके से अपने गुड़ को चलाते रहना है। तो चलिए इसे हम लोग जल्दी जल्दी थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे, जब तक कि ये जो आप देख सकते होंगे ये पूरा एकदम भूरा कलर है, इसे हम लोग को हल्का करना है। तो आप इसे मिलाते रहें। ये मिलाते मिलाते ही इसका जो रंग है वह थोड़ा सा हल्का भूरा हो जाएगा।
तो आप ये देख सकते होंगे ये हल्का हमारा जो कलर था वो हल्का हो गया था। तो अब हम लोग इस तरीके दिल वाले खांचे में ऑयल लगा लेंगे। इसे ऑयल को हम लोग अच्छी तरीके से सारे खांचों में लगाकर तब हम लोग अपने गुड़ को इसमें डालेंगे। इससे क्या होगा, हमारा जो गुड़ है वो खांचे में चिपकेगा नहीं और ये बहुत ही अच्छी तरीके से बाहर निकलेगा ठंडा होने के बाद। तो इस तरीके से आपको हर खांचे में इस तरीके से गुड़ का जो हमने बनाया है वो हम लोग को भर देना है। बच्चे हमेशा दवा खाना पसंद नहीं करते हैं, आप उन्हें ये बना के खिलाएं, उनकी खांसी झट से भाग जाएगी और वो बहुत ही पसंद से भी इसे खाना पसंद करेंगे। तो इस तरीके से हम लोग को इसमें भरते जाना है। ध्यान रहे आप अपने हाथ को बचाते रहें, अगर ये आपके हाथ में लगेगा तो आपका हाथ जल सकता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है। तो इसे आप अपने हाथ से छूने का कोशिश ना करें, चम्मच की मदद से ही इसे अंदर डालें। तो ये देखिए मैंने सारे खांचों में अच्छी तरीके से भर दिया है, आप देख सकते होंगे। तो इसे हम लोग रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो जब हमारा ये ठंडा हो जाए तो आप देख सकते हैं ये इस तरीके से इससे निकल जाएगा। ये जो खांचा है आपको बहुत ही आसानी से किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपको सारे गुड़ की कैंडीज़ निकाल लेनी है। ये आप देख सकते हैं ये दिखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। बच्चे इसे देखेंगे तो वो देखते के साथ ही इसे खाना पसंद करेंगे और ठंड के मौसम में सर्दी खांसी ये झट से भगा देते हैं। ये इतना ज़्यादा टेस्टी होता है और ये इतना ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस रेसिपी को लाइक कीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।